बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं वावल साउंड्स, हरूफ इल्लत की आवाज़ें। रिमाइंड कराता चलूँ, रिकॉल कर लेते हैं। पहले हमने पढ़ा था अल्फ़ाबेट्स, फिर हमने पढ़े लेटर्स, फिर हमने लेटर्स की टाइप्स पढ़ी। उसमें वावल्स और कंसोनेंट्स पढ़े। वावल्स को हम हरूफ इल्लत कहते हैं, कंसोनेंट्स को हम हरूफ सही कहते हैं। फिर हमने पढ़ा कि वावल्स क्या होते हैं, कि ऐसे हरूफ जिनको होंठ मिलाए बगैर पढ़ा जा सके और वावल्स कहलाते हैं। उर्दू में उन्हें हरूफ इल्लत कहते हैं। इंग्लिश के टोटल 26 अल्फ़ाबेट्स हैं। 26 में से 5 AEIOU जो है ये हरूफ इल्लत है। आज हम इनकी आवाज़ें पढ़ रहे हैं। इनकी आवाज़ों की पाँच है आम तौर पर इस्तेमाल, वो है शॉर्ट वावल साउंड्स और लॉन्ग वावल साउंड्स। शॉर्ट वावल साउंड्स को हम उर्दू में कहते हैं हरूफ इल्लत की मुख्तसर आवाज़ें, और लॉन्ग वावल साउंड्स हम कहते हैं हरूफ इल्लत की लंबी आवाज़ें। अब जैसे नाम से ज़ाहिर है ना, तो इसको हम डिफाइन कर लेते हैं। कोई पेट डेफिनेशन इसके लिए, जहां भी जिस लफ्ज में हरूफ इल्लत यानी वावल अपनी असल आवाज से मुख्तलिफ और आधी या मुख्तसर आवाज पैदा करे वो शॉर्ट वावल साउंड होगी। इसी के बिल्कुल उलट, जिस लफ्ज में हरूफ इल्लत वावल्स अपनी असल आवाज और लंबी आवाज पैदा करे तो लॉन्ग वावल्स होगी। देखिए, शॉर्ट वावल शॉर्ट मुख्तसर, आधी या मुख्तसर होगी लेकिन असल आवाज से मुख्तलिफ होगी। लॉन्ग वावल्स लॉन्ग लंबी लंबी आवाज पैदा करेंगे और अपनी असल आवाज। अब ये असल आवाज क्या है? जब भी हम किसी हर्फ को हरूफ इल्लत में से वावल में से AEIOU को प्रोनाउंस करते हैं, बोलते हैं, पढ़ते हैं तो एक आवाज पैदा होती है जो इसकी पहचान में AEIOU। अब इस तरह ये करेंगी, आवाज आएगी, इसकी असल आवाज है। अगर असल आवाज देगी तो वो जरूर थोड़ी लंबी होगी और वो लॉन्ग वावल्स होगी। अब हम इनकी एग्जांपल्स पढ़ लेते हैं। देखिए, सबसे पहले आया हमारे पास ए में जो शॉर्ट वावल्स की आवाज है, मैन, बॉल, कॉल, कैट, सैड। अब इसमें से ए की प्रोनाउंस लो, अगर इसको हम देखें लॉन्ग वावल्स में तो केम, ए की आवाज पैदा हुई है, केम। नेम, बेक, केक, लेट, गेट। अब इसमें हम देखें तो लॉन्ग और शॉर्ट में जो हमें फर्क महसूस हुआ है, यहाँ पे एक तो आवाज लंबी हो रही है, दूसरी अपनी असल आवाज पैदा कर रहा है। हर्फ ए, वावल ए अपनी असल आवाज पैदा कर रहा है। अब हम जाते हैं ई के ऊपर। ई की देखें शॉर्ट साउंड्स देखें, हैन, टेन, वेट, बेड, रेड, वेल। देखिए, अब इसने उसको आधी मुख्तसर आवाज पैदा की है, मुकम्मल आवाज पैदा। अब देखें अगर लॉन्ग वावल्स में ईमेल, ई की वो साउंड आई है, ईमेल, बी, बिलीव, मील, इसमें लंबी भी आई है और उसकी मुकम्मल आवाज भी आई है। इसके बाद है आई की जगह शॉर्ट साउंड्स देखें, सिट, हिट, डिश, विंग, किंग, बिल। अब यहां पे आई को मुख्तसर आवाज आई है। इसकी और भी एग्जांपल्स हो सकती है। अब अगर हम इसकी लॉन्ग वावल्स हरूफ इल्लत की लंबी आवाज है, देखें लाइक, देखें आई की आवाज पैदा हुई है, लाइक, शाइन, बाइक, साइलेंट, टाइड। आई के बाद ओ है हमारे पास, AEIOU, ओ, नॉट, इसकी शॉर्ट आवाज, नॉट, बॉक्स, डॉग, फॉक्स, डॉट, टॉप। और भी एग्जांपल्स हो सकती है। इसके बरक्स अगर लॉन्ग वावल साउंड में इसी ओ को देखें तो गो, बिल्कुल ओ की साउंड पैदा हुई है, सो, बोल्ड, फोल्ड, गोल्ड। और भी एग्जांपल्स हो सकती है, लेकिन इसमें क्या है, वो ओ अपनी आवाज पैदा कर रहा है और थोड़ी सी लंबी आवाज दे रहा है। इस तरह यू की शॉर्ट वावल्स देखें, शॉर्ट साउंड्स देखें, इसकी हरूफ इल्लत की मुख्तसर आवाज, कट, हट, गन, रन, सम, बट। इसमें तकरीबन आधी आवाज है और शॉर्ट है, मुख्तसर है। अगर हम लॉन्ग वावल्स में से यू को देखें, यूज, ये बहुत ही कॉमन है, यूज, यूनिटी, म्यूज। अब आपके लिए क्या है, आपने अपनी बुक में से जितने भी आपके तकरीबन कोई लफ्ज ऐसा नहीं होगा जिसमें कोई ना कोई वावल यूज ना हुआ हो। आपने क्या करना है, उसको देखना है और फिर
उसको आइडेंटिफाई करना है कि क्या ये शॉर्ट वावल साउंड दे रहा है या लॉन्ग वावल साउंड दे रहा है। इस तरह की एक लिस्ट बनाते जाने, आपको बहुत सारी एग्जांपल इकट्ठी हो जाएंगी, आपको बहुत सारे चीज़ें मिल जाएंगी, उनको आपने देखना है और उसको कंसेप्ट, लेकिन कंसेप्ट सिर्फ ये रखना है कि जो शॉर्ट वावल है वो मुख्तसर, आधी और अपनी असल आवाज़ से मुख्तलिफ आवाज़ पैदा करेंगे। जो लॉन्ग वावल्स है वो लंबी आवाज़ पैदा करेंगे वावल्स और अपनी असल आवाज़ भी देंगे। लॉन्ग और अक्सर जहाँ पे अक्सर दो वावल्स इकट्ठे आ जाए वहाँ भी लॉन्ग वावल्स पैदा होती है। थैंक यू।